गांव की उस पुरानी चौपाल के पीछे एक घर था, मिट्टी से बना पर रिश्तों से भरा हुआ। वहीं रहती थी सरस्वती देवी, एक वृद्धा जिसने जीवन की सारी जिम्मेदारियां निभा दी थीं, सिवाय एक अपनी बहू नैना को समझ पाने की। नैना सुंदर, पढ़ी लिखी, लेकिन हर समय परेशान, बेचैन और कभी-कभी अजीब सी बातें करती हुई। सरस्वती देवी को लगता ये लड़की कभी खुश नहीं रहती, जैसे कुछ उसे अंदर से तोड़ रहा हो। रोज घर में अजीब चीजें होती, कभी रसोई में चीजें खुद ब खुद गिर जाती, कभी नैना रात में चीख कर उठती, कहती, माँ जी, कोई मुझे खींच रहा है, कोई माफी मांगने को कह रहा है। सरस्वती देवी घबरा चुकी थी। डॉक्टरों को दिखाया, मंदिरों में पूजा कराई, पर कुछ बदलता नहीं था। एक दिन गांव में एक साधु आया। लोग कहते थे उसकी दृष्टि सिर्फ शरीर नहीं, आत्मा तक देख सकती है। सरस्वती देवी नैना को लेकर उसके पास पहुंची। साधु ने नैना की आंखों में झांका और कुछ देर शांत रहा, फिर कहा, इस कन्या की पीड़ा आज की नहीं है, ये उसके पिछले जन्म से बंधी हुई है। एक पाप जो उसने जाने अनजाने किसी के साथ किया था, आज वही आत्मा उसे माफी दिलाने वापस आई है। सरस्वती देवी का चेहरा पीला पड़ गया। कैसा पाप बाबा? उन्होंने कांपती आवाज में पूछा। पिछले जन्म में ये एक जमींदार की पत्नी थी। उसके घर एक निर्धन स्त्री नौकरानी बनकर आई थी, भूखी, बेसहारा। पर इस कन्या ने उस स्त्री पर झूठा इल्जाम लगाया, चोरी का, और उसे पीट पीट कर घर से निकाल दिया। उस स्त्री की वहीं मृत्यु हो गई और उसकी आत्मा तब से भटक रही है, इस कन्या से सिर्फ एक शब्द सुनने को, माफ करो। साधु की बात खत्म होते ही नैना जमीन पर गिर पड़ी। उसकी आंखों से आंसू झरने लगे। वो बड़बड़ाने लगी, मैंने उसे मारा नहीं था, लेकिन मैंने मदद भी नहीं की। साधु ने शांति से कहा, अब इसका एक ही उपाय है, पुनः सेवा, वही प्रेम, वही सहारा जो उस स्त्री को कभी नहीं मिला, अब किसी और जरूरतमंद को मिले तो आत्मा माफ कर देगी और शांति लौटेगी। समय बीता। नैना ने गांव की विधवाओं, गरीब स्त्रियों और बेसहारा बच्चों की सेवा शुरू की। पिछले जन्म की एक गलती इस जन्म में एक नई औरत बना गई। कभी कभी हमारी आत्मा सिर्फ इस जन्म की नहीं होती, उसके जख्म समय से भी गहरे होते हैं। लेकिन अगर कर्म से गलती होती है तो सेवा से सुधार भी होता है। नैना ने माफी मांगी, बिना शब्दों के, और उसने न सिर्फ आत्मा को बल्कि खुद को भी मुक्त कर दिया। राधे राधे।